बस वर्सेस ट्रक। मैं हूँ बस और मैं हूँ ट्रक। जो मुझ पे बैठना चाहते हो वो लाइक और सब्सक्राइब करो, और जो मुझ पे बैठना चाहते हो वो भी लाइक और सब्सक्राइब करो। चलो देखते हैं कौन जीतता है। अरे हाँ, चलो देख ही लेते हैं। मेरा जन्म ब्रिटेन में हुआ और तेरा? अरे मेरा जन्म तो जर्मनी में हुआ। मेरा काम है लोगों को बैठाकर एक जगह से दूसरे जगह ले जाना। अरे मेरा भी यही काम है, लेकिन लोगों को नहीं बल्कि काफी भारी और जरूरी सामानों को। मैं डीजल से चलती हूँ और तू? अरे मैं भी डीजल से चलता हूँ यार। मेरा इंडिया में सबसे बेस्ट कंपनी है टाटा मोटर्स। अरे भाई सेम मेरा भी टाटा मोटर्स। वैसे आप लोगों को इनमें से क्या पसंद है कमेंट करके बताओ।